नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आप देख रहे हैं आज 4 अक्टूबर फर्स्ट शिफ्ट के मैथ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि पिछली जो मैंने वीडियो डाली थी उसमें से हमारे दोस्तों ने बहुत सारे आंसर दिया है। तो मैं उनका नाम बताऊंगा कि कौन कौन से ऐसे हमारे दोस्त हैं, फ्रेंड्स हैं कि उन्होंने सही आंसर दिया है। तो फ्रेंड्स, आप प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा है स्क्रीन पे फ्रेंड्स कि 21, 24, 30 और 33, तो इसकी आगे वाली संख्या कौन सी होगी। ठीक है, तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर आपको हमारे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट जरूर करके बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। नेक्स्ट वीडियो में अगर आपका आंसर सही होता है तो मैं आपका नाम जरूर बताऊंगा कि आपने सही आंसर दिया है या नहीं दिया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि किस संख्या का 65% 260 है। तो किस संख्या का 65% 260 है, तो इसका राइट आंसर आप हमारे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट आता है कि एक वृत्त की परिधि 88 सेंटीमीटर है, तो बताओ वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा। तो वृत्त की परिधि 88 सेंटीमीटर है और वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप इसका कमेंट्स बॉक्स में हमारे कमेंट्स जरूर करिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। ठीक है फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स एक रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल पहली बार विजिट कर रहे हो, अभी आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमसे जुड़े रहिए। ठीक है फ्रेंड्स, साथ में बेल आइकॉन प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन जो है तो आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आ जाया था फ्रेंड्स कि दो संख्याओं के मध्य 2:3 का अनुपात है। दो संख्याओं के मध्य 2:3 का अनुपात है तथा दोनों का गुणनफल 54 हो तो वह संख्या ज्ञात कीजिए कि उस संख्या क्या है। ठीक है, तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर आप बताइए क्या होगा। ठीक है, कमेंट्स बॉक्स में कमेंट जरूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि एक पिता अपने पुत्र से 3 गुना है। जो एक पिता अपने पुत्र से 3 गुना है, 5 वर्ष बाद उसकी आयु का योग 76 वर्ष होगा, तो पुत्र की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। तो इसमें से पुत्र की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक आयताकार मैदान की लंबाई 80 मीटर है तथा इसके विकर्ण की माप 100 मीटर है, तो बताओ मैदान का क्षेत्रफल कितना होगा। तो इसमें मैदान का क्षेत्रफल निकालना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका सही आंसर आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करिए। मैं आपको आपका नाम जरूर बताऊंगा फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में कि आपने आंसर सही दिया है या नहीं। ठीक है, तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि 100 मीटर लंबी रेलगाड़ी 36 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रही है। वह एक पुल को 27 सेकंड में पार कर जाती है, तो पुल की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो फ्रेंड्स इसमें पुल की लंबाई आपको बताना है कि पुल की लंबाई क्या होगी। ठीक है, तो फ्रेंड्स जैसे कि अब मैं आपको बताया था कि कुछ दोस्तों ने सही आंसर दिया है, तो मैं उनका नाम बताऊंगा। तो फ्रेंड्स ये लक्की जी हैं ने, तो लक्की जी है तो उन्होंने आंसर दिया है एक क्वेश्चन का। और अर्जुन सिंह जी है, उन्होंने एक क्वेश्चन का आंसर दिया है। और एक कंपटीशन गाइडेंस वाले भैया भैया जो ने अपना नाम नहीं लिखा है, इन्होंने आंसर दिया है। तो इन सभी जितने भी हमारे मित्र आंसर दे रहे हैं उनका भी आंसर सही है। तो फ्रेंड्स हमारे साथ आपका जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि आप हमारे साथ जुड़े हैं और हमारे क्वेश्चन आपको पसंद आ रहे हैं। और जितने भी हमारे सब्सक्राइबर हैं मैं उनको सबका धन्यवाद देता हूँ को हमारे साथ जुड़े हैं। ठीक है, और हमारी भी जितनी भी वीडियो उन्हें पसंद आ रही है। फ्रेंड्स मैथ्स के अलावा हमने जीके जीएस भी जो पेपर में आते हैं उनकी भी वीडियो में अलग से बनाता हूँ, तो उन वीडियो को भी आप जरूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स अभी कुछ दोस्त बच्चे हैं, मैं उनका आगे नाम लूंगा जिन्होंने आंसर सही दिया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि कुछ व्यक्ति एक कार्य को 60 दिन में पूरा कर सकते हैं। यदि 8 व्यक्ति और लगा दिया जाए तो कार्य 10 दिन पहले ही समाप्त हो जाएगा। तो प्रारंभ में कुल कितने व्यक्ति थे। ठीक है, तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर आप हमारे कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट करिए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये हमारे दोस्त हैं मेघना दाहिया जी हैं, उनका बहुत बहुत धन्यवाद। उन्होंने बहुत बहुत सही आंसर दिया है, वो उनको हमारे साथ जुड़ने के लिए उनका धन्यवाद है। और जैसे कि मैं आपको बताया था कंपटीशन गाइडेंस जो है इनका चैनल का नाम है, तो उन्होंने आंसर दिया है। उन्होंने काफ़ी सारे बहुत सारे आंसर दिए, मैं आपको आगे बताऊंगा। उन्होंने पूरे एकदम जितने भी क्वेश्चन मैंने डाला है फर्स्ट सेकंड थर्ड का, उन्होंने तीनों में बहुत अच्छे आंसर दिए, सब सही आंसर दिए उन्होंने। उनको धन्यवाद देता हूँ, उनको एकदम बधाई देता हूँ कि उन्होंने सही सही सारे एकदम आंसर सही दिए हैं। और मेघना दाहिया जी ने बहुत सारे आंसर दिए हैं, मेघना दाहिया जी भी हैं, तो उन्होंने भी बहुत सारे सही आंसर दिए, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको दिख रहा है
इन्होंने कंपटीशन गाइडेंस वाले भी है, मेघना दाहिया जी है, उन्होंने सही आंसर दिया। और दोस्तों ये देखिए जो कंपटीशन गाइडेंस जी है उन्होंने पूरे एकदम सही सही आंसर दिया है, ठीक है ना। ये आप देख सकते हैं। ये कल 3 अक्टूबर आल शिफ्ट का मैंने जो एकदम मैथ के जितने भी क्वेश्चन आए थे आल शिफ्ट में, मैंने उसकी वीडियो बनाई थी, उन्होंने टोटल आंसर दिया है। तो उनको धन्यवाद और उनकी उज्जवल भविष्य की हम कामना करते हैं, ठीक है। और जितने भी हमारे सब्सक्राइबर है फ्रेंड्स, मैं सभी को उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ कि वो आगे बढ़े, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप इसी तरह जुड़े रहिए हमारे साथ। अगर आपको कोई शिकायत हो हमारे चैनल से तो प्लीज़ हमारे कमेंट्स बॉक्स से आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स फिलहाल बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स तब तक के लिए नमस्कार फ्रेंड्स, जय हिंद जय भारत।